इस वेले दी वड्डी खबर तुहाडे नाल सांझी करन लगे हां। अफ्रीकी देश गांबिया दे विच कफ सिरफ दा सेवन करन दे नाल मासूम 66 बच्चियां दी मौत हो गई सी। जी हां, पर हुण जेकर गल करिए भारत दी तां भारत दे विच भी WHO दे वल्लों वड्डा एक्शन लै लिया गया। जिन्ना कंपनियां दे वल्लों कफ सिरफ बनाई जांदी सी, 4 कंपनियां ने भारत दे विच उन्हां दे उपर गल कर लईए तां वड्डा एक्शन WHO दे वल्लों लिया गया, क्योंकि कफ सिरफ दा सेवन करन दे नाल गुरदियां दे विच खराबी आउंदी है ते गुरदियां दे कारण जिहड़ा उन्हां दे विच खराब होण दे कारण गुरदियां दे इफैक्ट होण दे कारण ही 66 बच्चियां दी मौत हो गई है। ये आरोप जिहड़े ने इल्जाम जिहड़े ने वो कफ सिरफ दी बनाउण वाली कंपनी दे उपर लगे ने ते उस नूं वेखदे होए हुण WHO ने भारत दे विच भी कह लईए तां जिहड़ियां कंपनियां दे वल्लों कफ सिरफ बनाई जांदी सी उन्हां दे उपर भी एक लीगल एक्शन लै लिया गया। उन्हां दे रिकॉर्ड जिहड़े ने 4 कंपनियां नूं चेतावनी दे दित्ती गई है और इस दे नाल उन्हां दे रिकॉर्ड जिहड़े ने अपने कब्जे दे विच लै लए है ते उन्हां दी जांच कीती जा रही है। बहुत सारे विचों इशू निकल के सामने आ सकते हैं, बहुत सारे खुलासे हो सकते हैं कि कैमिकल किहड़ा यूज़ किया जा रहा है, किहड़ियां दवाइयां दा इस्तेमाल करके कफ सिरफ जिहड़ी है वो बनाई जाती है, जिसका सेवन करके जिहड़े आरोप लगाए गए ने, इल्जाम लगाए ने कि अफ्रीकी देश गांबिया दे विच 66 बच्चियां दी मौत हो गई है सिर्फ एक कफ सिरफ दा सेवन करन दे नाल। ते हुण उसे दे नाल ही संबंध रखदियां 4 कंपनियां जिवें कि हिमाचल हो गया, हरियाणा हो गया, सोनीपत दे विच ये कंपनियां नूं भी नोटिस भेज दित्ता गया है और उन्हां दे रिकॉर्ड जिहड़े ने वो जांच दे घेरे दे विच लै लए ने। उन्हां दे खिलाफ जांच जिहड़ी वो कीती जा रही है और किसी भी तरीके की विक्री और किसी भी तरीके की प्रोडक्शन के उपर रोक लगा दी गई है। पूर्ण तौर पर WHO दे वल्लों पाबंदी ला दी गई है। जद तक जांच नहीं हुंदी उदों तक ना तो ये कंपनियां दवाइयां बना सकदियां ने और ना ही सप्लाई कर सकदियां ने और ना ही अगे इन्हां कंपनियां दे वल्लों बनाई गई दवाई की विक्री जिहड़ी है वो हो सकती है। तो इस तरीके दे नाल WHO दे वल्लों ये कर दिता गया है। खुले तौर पर कह लीए तो इंडिया के लोगों नूं ये संबोधन कर दिता गया है कि जे कफ सिरफ का सेवन अजे तक उसके उपर पाबंदी ला दी गई है, उसकी प्रोडक्शन की गल करिए तो उसकी विक्री की गल करिए तो वो उपर पूर्ण तौर पर पाबंदी ला दी गई है। क्योंकि जिस तरीके के कंपनी के उपर इल्जाम लगाए गए हैं कि कफ सिरफ का इस्तेमाल करने के नाल 66 बच्चियां की मौत हो गई है, तो हो सकता है उस तरीके का कैमिकल जिहड़ियां इंडिया दे विच भी कफ सिरफ बनाउंदियां ने, मैडिसिन बनाउंदियां ने, उन्हां दे विच भी शायद इस्तेमाल किया जाता होवे। इस करके कंपनियां दे पुराने रिकॉर्ड जिहड़े ने अपने हवाले दे विच करके उन्हां दी जांच जिहड़ी है शुरू कर दित्ती गई है और सैंपल लए गए ने। जिहड़े सोनीपत दे विच प्लांट लगा होया है जां बद्दी हिमाचल दे विच जिहड़ा प्लांट लगा होया है उतों दवाइयां दे सैंपल भरे गए ने ताकि दवाई की चैकिंग की जा सके कि किस तरीके का कैमिकल इस दे विच इस्तेमाल किया गया है, जां किहड़ियां जड़ी बूटियां ने जां होर की चीज़ इस दे विच इस्तेमाल किया गया। क्योंकि बहुत वड्डा इल्जाम है, बहुत वड्डा आरोप है। एक कफ सिरफ का इस्तेमाल करने दे नाल 66 बच्चियां दी मौत हो जानी। आम ही असीं देखते हैं कि जिसनूं खांसी जुकाम हुंदा है तो उसनूं डॉक्टर जिहड़े ने कफ सिरफ रिकमेंड कर दिंदे ने कि इस दे नाल ही जिहड़ा फर्क है जां ठीक हो जाएगा मरीज़, तो उसनूं लैके ही इस तरीके की खबर सामने आउंदी है कि उसका सेवन करने दे नाल 66 बच्चियां दी मौत हो गई है। तो फिर उत्थे फर्क तो पैंदा है, तो जांच करनी भी बनती है। तो WHO दे वल्लों पूर्ण तौर पर अजे पाबंदी ला दी गई है। उत्थे ही हरियाणा के सेहत मंत्री दे वल्लों कुछ बयान भी दिते गए हैं, उन्हां दा की कुछ कहना ये भी सुन लो। देखिए, ये जो मामला बताया जा रहा है हमने तुरंत संज्ञान लिया है और मैंने प्रातः उठते ही अपने ड्रग कंट्रोल को कहा कि जाकर इसकी कार्रवाई करें और केंद्र सरकार के अधिकारी भी इसकी पूरी जानकारी ले रहे हैं। केंद्र सरकार के हेल्थ सेक्रेटरी और फार्मास्यूटिकल सेक्रेटरी ने आज प्रातः ही हमारे जो हेल्थ सेक्रेटरी हैं उससे बात की है। 21 सालां विच ਲੱਖਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਤਜਰਬੇਕਾਰ ਤੰਤਰ ਮੰਤਰ ਦੇ ਸਮਰਾਟ ਗੁਰੂ ਰਵੀਕਾਂਤ ਸ਼ਾਸਤਰੀ ਸਿਰਫ 5 ਘੰਟਿਆਂ ਵਿੱਚ ਘਰ ਬੈਠੇ ਹਰ ਸਮੱਸਿਆ ਦਾ ਸਮਾਧਾਨ। ਹੁਣੇ ਫੋਨ ਚੱਕੋ ਤੇ ਕਾਲ ਕਰੋ 99 899 04285। ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਵਸ਼ੀਕਰਨ, ਮੁਠੀਕਰਨ, ਲਵ ਮੈਰਿਜ ਅਤੇ ਲਾਟੋ ਲਾਟਰੀ। हर पास्यों निराश हो एक बार जरूर कॉल करो। लव मैरिज, घर कलेश, कारोबार,
ਘਰ ਦੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਅਤੇ ਨੌਕਰੀ, ਸੌਤਨ ਦੁਸ਼ਮਣ ਤੋਂ ਛੁਟਕਾਰਾ, ਵਿਦੇਸ਼ ਯਾਤਰਾ 'ਚ ਰੁਕਾਵਟ, ਹਰ ਕੰਮ ਗਰੰਟੀ ਨਾਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦਾ ਪੱਕਾ ਵਾਅਦਾ, ਜਦ ਹੈ ਸਮਾਧਾਨ ਤੇ ਫਿਰ ਕਿਉਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ। ਘਰ ਬੈਠੇ ਸ਼ਕਤੀਆਂ ਦੁਆਰਾ ਹਰ ਸਮੱਸਿਆ ਦਾ ਸਮਾਧਾਨ 101% ਗਰੰਟਡ ਕਰਵਾਓ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਜਾਂ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਆਹ, ਤਾਂ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਰਾਹ NRI ਮੈਰਿਜ ਬਿਊਰੋ। NRI Marriage Bureau. Find your perfect human.